वेलकम दोस्तों, आज हम टेस्टी एंड हेल्दी फ्राइड राइस बनाएंगे। चलिए अब बनाते हैं। इसके लिए हमने लिया है सोक किया हुआ थोड़ा सा सोयाबीन, थोड़ी हरी मटर, थोड़ा पत्ता गोभी, आधी प्याज, 2 हरी मिर्चें, थोड़ी धनिया और एक टमाटर। ये सारी चीज़ें हमने चॉप कर ली है। बचा हुआ चावल, हम बचे हुए चावल का फ्राइड राइस बनाएंगे। गैस हमने ऑन कर ली है। इसमें हम रिफाइंड ऑयल डाल रहे हैं। सबसे पहले हम सोयाबीन फ्राई करेंगे। दोस्तों, ये बच्चों को बहुत पसंद आता है और ये हेल्दी भी होता है। बच्चे इसे बहुत शौक से खाते हैं। हमारे घर में तो इसे बड़े भी बहुत शौक से खाते हैं। सोयाबीन निकाल लेंगे। सोयाबीन फ्राई हो गई है। इसके बाद हम प्याज डालेंगे। प्याज फ्राई होने के बाद बाकी की चीज़ें डालेंगे। हरी मिर्चें, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है बनने में। इसे 5-6 मिनट लगता है, इससे ज़्यादा इसमें टाइम नहीं लगता। और ये हेल्दी इसलिए हो जाता है क्योंकि इसमें हमने पत्ता गोभी, टमाटर और सोयाबीन जो डाला है, इससे ये बहुत हेल्दी भी हो जाता है। इसे आप बच्चों को नाश्ते में, टिफ़िन में किसी भी तरीके से खिला सकते हैं। अब ये सारी चीज़ें हम इसमें डाल देंगे और इसको 2-3 मिनट तक कम फ्लेम पर पका लेंगे। इसमें 1 पाउच हम सब्ज़ी मसाला भी डाल दे रहे हैं। इस तरीके से हम इसको 2-3 मिनट तक बिल्कुल कम फ्लेम पर पका ले रहे हैं ताकि सब्जियां थोड़ी सॉफ्ट हो जाएं। सोयाबीन भी डाल देंगे जो हमने पहले ही फ्राई कर ली थी। ये हो चुका है। अब इसमें चावल भी डाल देंगे और चावल डाल के इसको अच्छे से मिला देंगे। उसके बाद हम कम फ्लेम पर ही 2-3 मिनट इसको ढक के रख देंगे ताकि ये चावल भी खूब अच्छे से अंदर तक गर्म हो जाए और अच्छे से फ्राई भी हो जाए। इस तरीके से हमने मिला दिया है। अब इसको ढक के 2-3 मिनट के लिए सिर्फ छोड़ेंगे। दो 3 मिनट हो गया है और देख सकते हैं आप कि इसमें से भाप भी खूब अच्छी से निकल रही है क्योंकि ये हो चुका है। अब इसे हम डिश आउट कर लेंगे। इस तरीके से हम निकाल लेंगे। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हमारी नई नई रेसिपीज़ हमारे चैनल पर आप देख